क्या आप विश्व के सबसे ऊंचाई पर स्थित ज्वालामुखी के बारे में जानते हैं? अगर नहीं जानते हैं तो आइए जान लेते हैं। जी हाँ, कोटोपैक्सी एक ऐसा सक्रिय ज्वालामुखी है जो विश्व में सबसे ज्यादा ऊंचाई पर स्थित है। कोटोपैक्सी ज्वालामुखी इक्वाडोर देश में स्थित है। ये इक्वाडोर देश दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का एक देश है जिसकी राजधानी है क्वीटो। यहाँ यह ध्यान देने वाली बात है कि क्वीटो राजधानी जो है वो दुनिया की सबसे ऊंचाई पर स्थित राजधानी है। मतलब जितनी ऊंचाई पर यह स्थित है उतनी ऊंचाई पर और किसी देश की राजधानी स्थित